लंबी सर्दियों के बाद सूरज ने जैसे पहली बार आंख खोली। पहाड़ों पर जमी बर्फ पिघलने लगी, नदियों में पानी दौड़ने लगा, दरख्तों ने अपने सूखे लिबास उतारकर हरे हरे कपड़े पहन लिए। पूरा जंगल बहार की खुशबू से भर गया। हवा में ताजगी थी और जमीन पर रंग बिखर गए थे। बल्लू रीछ अपनी गफा से निकला तो आंखें मलते हुए बोला, हाय वाह, लगता है नींद के बाद दुनिया बदल गई है। पास ही पिप्पू खरगोश उछलता आया, हाँ बल्लू, बाहर आ गई है, अब खेलने, दौड़ने और गाने का वक्त है। पिप्पू के साथ उसकी दोस्त चक्की गलेरी भी थी, जो दरख्त से छलांग लगाकर बोली, हम सबको बहार के जश्न की तैयारी करनी है, हर जानवर को बुलाना है। बल्लू ने हंसते हुए कहा, वाह, बहार का जश्न मजेदार बात है। चक्की ने नारियल के खौल में शहद भरा, पप्पू ने फूल तोड़े और बल्लू ने एक लकड़ी की बड़ी ढोलकी तैयार की। उन्होंने फैसला किया कि इस बार पूरे जंगल के जानवर बहार मेला मनाएंगे। सबसे पहले वो नानो हिरन के पास गए। नानो हरे मैदान में चर रहा था। अगले दिन सुबह से जंगल में चहल पहल थी। बल्लू ने दरख्त के तने पर ढोल बजाना शुरू किया। पप्पू और चक्की ने रंग बिरंगे पत्तों से हार बनाए। मेरा चिड़िया आसमान से उतरती हुई नगमे गाने लगी, बहार आई, खुशबू लेकर प्यार आई। हाथी चाचा भी आया। उसने अपनी लंबी सूंड से दरख्तों पर पानी के छींटे मारे ताकि सब हरा भरा हो जाए। ज़ेबा ज़राफ़ा ने ऊपर की शाखों से ताज़ा पत्ते तोड़कर नीचे फेंके। मिनी बंदरिया ने दरख्तों से झूले बांध दिए ताकि बच्चे खेल सके। पूरा जंगल जैसे खुशी में नाच रहा था। मेले की शाम होने ही वाली थी कि एक हल्की सी हवा चली। हवा के साथ एक अनजान खुशबू आई। पप्पू ने नाक सूंघी, ये कैसी खुशबू है? दरख्तों के पीछे से एक छोटा सा बच्चा इंसान आया, अरहम। इसके हाथ में फूलों का गुलदस्ता था और वो हैरत से जानवरों को देख रहा था। बल्लू ने जरा संभल कर कहा, ये कौन है? इंसान तो आमतौर पर हमसे डरते हैं। अरहम ने मुस्कुरा कर कहा, मैं तुमसे डरने नहीं आया, मैं तुम्हारे साथ बहार का जश्न मनाने आया हूँ। मैंने तुम सबके लिए फूल लाया हूँ। चक्की ने चहक कर कहा, वाह, एक नया दोस्त। मेरा चिड़िया ने खुशी से गीत छेड़ दिया। अरहम आया, बहार लाया। रात होते ही चांदनी जंगल पर बिखर गई। हिरनों ने दायरा बनाकर नाच शुरू किया, गिलहरियों ने तालियां बजाई, बंदरों ने झूले डाले और चिड़िया आसमान में चक्कर काटने लगी। हाथी चाचा ने अपनी सूंड से पानी के फवारे उछाले, जिन पर चांदनी पड़कर वो कौसे कज़ह की तरह चमकने लगे। बल्लू ने ढोल बजाया, धम धम धम। पप्पू ने सीटी बजाई, फूं फूं फूं। अरहम ने बांसुरी निकाली और एक मीठी धुन बजाई। सारे जानवर उस धुन पर नाचने लगे। दरख्तों के पत्ते झूमने लगे, फूलों की पत्तियों से खुशबू फैल गई और पूरी फिजा जैसे गुनगुनाने लगी। नानू हिरन ने कहा, यह सबसे खूबसूरत बहार है जो मैंने देखी। चक्की बोली, क्योंकि इस बार हमारे साथ इंसान दोस्त भी है। जश्न के बाद सब दरख्त के नीचे बैठ गए। बल्लू ने कहा, अरहम, तुम्हारे जैसे इंसान अगर जंगल से दोस्ती करे तो दुनिया कितनी हसीन हो जाए। अरहम ने मुस्कुरा कर कहा, मैं वादा करता हूँ कि मैं कभी दरख्त नहीं काटूंगा, कभी किसी जानवर को नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा। मैं तुम सबका दोस्त हूँ। मेरा चिड़िया ने गीत गाया, फूलों, पत्तों, परिंदों के संग दोस्ती हो हर दिल के रंग। सब ने तालियां बजाई और चांदनी में एक नया रिश्ता बन गया, इंसान और फितरत की दोस्ती का रिश्ता। सुबह जब सूरज निकला तो अरहम जाने लगा। बल्लू ने कहा, जब अगली बहार आए तुम फिर आना। अरहम ने हंसते हुए कहा, जरूर, मैं तुम्हारे लिए नए फूल लाऊंगा। चक्की ने एक पत्ता अरहम को दिया, ये जंगल का तोहफा है। जब भी ये पत्ता खुशबू देने लगे, समझना बहार आ गई है और हम तुम्हें याद कर रहे हैं। अरहम ने पत्ता सीने से लगा लिया, हाथ हिलाया और दरख्तों के बीच गायब हो गया। फूं में उसके कदमों के निशान बाकी रह गए और हवा में दोस्ती की खुशबू। सब बहार का मौसम सिर्फ फूलों का नहीं, दोस्ती और मोहब्बत का भी होता है। जब इंसान फितरत से प्यार करे, जानवरों को अपना साथी समझे और दरख्तों को बचाए, तो जमीन भी मुस्कुरा उठती है।